आज आप लोग को बताते हैं एसएससी सीजीएल जो आपका पीटी हो गया है। अब आपका मेंस है और टाइपिंग है। तो आपका एग्जाम का डेट क्या है जी? 18, 19 और ये आपका 20 जनवरी है ना। ये आपका 3 डेट में आपका एसएससी सीजीएल आपको मेंस और टाइपिंग दोनों लेगा, जो आप लोग सब जानते हैं। तो इसमें आपका स्पीड कितना मांगता है? मात्र 27 WPM है ना जी। और कितना की स्टॉक रहता है इसमें? 2000 है ना जी। कैरेक्टर रहता है की डिप्रेशन है ना। टाइमिंग कितना मिनट रहता है? ये आपका हो गया 15 मिनट। अब बताइए, ये आपका हो गया कंप्लीट सीजीएल का। इतना ही के लिए आप लोग कितना मेहनत किए हैं, कितना टाइम दिए हैं, प्रैक्टिस किए हैं, बताइए। अपना इंस्टीट्यूट में या आप लोग कितना दिन से प्रैक्टिस करते हैं? सही सही सब बताइएगा। 1 महीना मारे हैं। 1 महीना में आप लोग का 27 का स्पीड आपको मिनिमम कर दिया गया, ताकि आपको इंस्टीट्यूट की तरफ से सभी का रिजल्ट फाइनल हो जाएगा। टाइपिंग के मामले में हम बताते हैं। मेंस की बात रही तो आप लोग का मेंस जितना मेहनत किए, कितना नंबर लाते हो हमको जानकारी है नहीं, लेकिन टाइपिंग के बारे में आपको बताते हैं। ये 2000 की डिप्रेशन, 27 का स्पीड, ये आपको राइट 15 मिनट में आपको कंप्लीट कर लिया जाएगा। समझ गए ना। तो टाइपिंग करते वक्त क्या क्या सावधानियां बरतना है एग्जामिनेशन सेंटर पे, उसके पहले हमको क्या करना है, ये आपको सारा इंस्ट्रक्शन आपको समझा देते हैं। समझ गए। तो एग्जामिनेशन का टाइम आप लोग का टाइपिंग का समय कितने बजे है? 2 बजे है। ये आपका 2 बजे से आपका एग्जाम स्टार्ट होगा टाइपिंग का। कितना मिनट लेगा टेस्ट? 15 मिनट है ना जी। पहले आपका 15 मिनट डेमो है, उसके बाद आपको फिर 3 मिनट रेस्ट होगा, उसका फिर आपको फाइनल रहेगा राइट 15 मिनट का एक्चुअल टेस्ट। इस पे आपको सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा। देखिए, टाइपिंग तो आप लोग बहुत कर लिए हैं, प्रैक्टिस भी कर लिए हैं और टेस्ट भी मार लिए हैं, लेकिन आज आप लोग का 18 तारीख का आपको एसएससी सीजीएल आपको फाइनल मेंस और टाइपिंग दोनों लेने वाला है। तो इसके बारे में आपको सारा इंस्ट्रक्शन समझ लीजिए बढ़िया से। आज आप लोग का लास्ट क्लास है और आप लोग को हम टाइम दे देते हैं, तो आप बढ़िया समझा देते हैं, ताकि आप लोग कभी भी कोई तरह की दिक्कत अपना लाइफ में टाइपिंग में कभी नहीं गलती कीजिएगा। तो ध्यान दीजिएगा, 27 का स्पीड आपको करने के लिए 1 महीना इनफ था, जो आप लोग प्रैक्टिस करके टेस्ट मारकर स्पीड बना लिए हैं एक फुल एक्यूरेसी मेंटेन करके। आज ये 18, 19, 20 जनवरी के लिए हम लोग तैयार हो चुके हैं, है ना जी। ये 18, 19, 20 जनवरी के हम रेडी हैं। आज से हम आपको टेस्ट 2 दिन आज और कल क्लास नहीं छोड़ेंगे। क्लास आपको आज भी टेस्ट रखेगा और कल भी टेस्ट रखेगा अपने टाइम के अनुसार। लेकिन अब आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे क्या ध्यान देना है, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं कि स्पीड होते हुए भी डिस्क्वालीफाई कर जाते हैं। 50 का स्पीड मारते हैं, 60 के मार देते हैं, 70 के मारते हैं, लेकिन वहां पे जाके डिस्क्वालीफाई करते हैं। क्यों कर जाते हैं पता है आप लोग को? सबसे पहली बात कॉन्फिडेंस। इसके बाद कीबोर्ड में आपको बहुत सारा ऐसा कुछ कुछ बटन है, वो आपको टेक्निकल फॉल्ट हो जाता है वो बटन आपको दब जाने पर। कि आप लोग डेली मारते हैं, टेस्ट प्रैक्टिस करते हैं, कभी कभी लाइन मिस्टेक कर देते हैं, कहीं वर्ड प्रैक्टिस कर देते हैं, कहीं लाइन छोड़ देते हैं, कहीं लाइन दोबारा रिपीट मार देते हैं। यदि ऐसा हम गलती करेंगे तो एग्जामिनेशन सेंटर पे आपका सीधे एरर में चला जाएगा। यदि वो एरर मार देंगे तो आपको फुल मेंटेन आप नहीं कर पाइएगा फिर आगे बढ़ के एक्यूरेसी को। जो आपका एक्यूरेसी कितना कहता है? एक्यूरेसी कितना कहता है जी? 7% देता है एरर, जो आप लोग जानते हैं। वो कैटेगरी वाइज डिपेंड करता है, किसी में 7, किसी में 10, किसी में 5, है ना। लेकिन हम लोग क्या करना है? 0 एरर लेके चलना है। तो 0 एरर बता दिया कैसे करना है। देखिए ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले टाइपिंग स्टार्टिंग हम लोग जब भी करते हैं प्रैक्टिस करने के लिए या तो फिर टेस्ट मारने के लिए, तो स्टार्टिंग में कम से कम 1 से 2 लाइन बिल्कुल धीरे चलना है।
ऐसा नहीं आपको टाइम स्टार्ट हो गया, पूरा माइंड सेट कर लिया है, स्टार्ट कर दीजिएगा, मारना टाइपिंग गड़बड़ा जाएगा। देखते हैं जब टाइपिंग जब करते हैं तो निगेटिव होता है स्टार्टिंग में। यदि आपका एक गलती बढ़ गया शुरू में तो आपका आगे भी निगेटिव होने की पूरा संभावना रहता है ना। लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि हमको एक भी गलती नहीं करना है। तो एक भी गलती नहीं करने के लिए सबसे पहले हमको ध्यान देना होगा, स्टार्टिंग में कम से कम 1.5 से 2 लाइन बिल्कुल धीरे मारना है। इतना भी धीरे ना मारे ताकि मेरा कंटेंट पूरा खत्म ना हो। हमको यहाँ पे ध्यान देना है कि निगेटिव नहीं लेना है। एक भी गलती हमको शुरुआत में 1 से 2 लाइन नहीं करेंगे, उसके बाद हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे। इसके बाद जब भी हम लोग स्टार्ट कर दिए हैं, देखते हैं जब स्टार्ट करते हैं टाइपिंग के लिए तो पहले जो टाइपिंग होता था पेपर से टाइपिंग लेता था, आप लोग जानते हैं। जब स्टार्ट वहां करते थे हम लोग पहले तो क्या था, स्पेस बटन वहां पे छोड़ दिया जाता था, है ना जी, स्पेस छूटा था पहले। लेकिन अब जो है आपका ऑनलाइन जो टाइपिंग कर दिया गया है, सिस्टम पे आपको कंटेंट जो रहेगा वहां आपको क्या है, डायरेक्ट आपको टाइपिंग मारना स्टार्ट कर दिया गया है। कहीं भी आपको अब ये ऑप्शन नहीं मिलेगा स्टार्टिंग में स्पेस छूटा हुआ, हर जगह आपको कंटिन्यू आपको मैटर रहेगा। इसके बाद वहां पे आपको पैराग्राफ चेंज रहेगा, तो पैराग्राफ चेंज रहेगा तो क्या करना होगा, इंटर दबा देंगे। इसके बाद फिर डायरेक्ट हमको कंटिन्यू नेक्स्ट लाइन से स्टार्ट कर देना है। तो ध्यान दीजिएगा, एरर पे हम जब भी स्टार्ट करते हैं तो कम से कम तो 1.5 से 2 लाइन बिल्कुल धीरे मारेंगे। स्पीड के धुन में हम लोग कभी नहीं रहेंगे। देखिए मात्र 27 का स्पीड है मात्र 27 का स्पीड है। अब बताइए कोई भी स्टूडेंट यदि सही तरीके से 15 दिन 20 दिन यदि मेहनत कर लेगा तो सीजल आराम से टाइपिंग निकाल सकता है, जो आप लोग भी जानते हैं। आप लोग प्रैक्टिस भी है किए उस लेवल के अनुसार। मात्र 1 महीना टाइपिंग किए, 2 घंटा 3 घंटा समय देकर, तो अभी आप लोग का अच्छा खासा स्पीड हो चुका है। लेकिन आपको अभी और प्रैक्टिस करना है। मात्र हमको लास्ट में क्या ध्यान देना है, निगेटिव पे। निगेटिव हमको नहीं करना है, बिल्कुल नहीं करना है। यदि मेरा लास्ट में 5 वर्ड छूट भी जाता था हमको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, जो आप लोग भी जानते हैं। वो आपको सीधा कहां जाएगा, निगेटिव में। हमको स्टार्टिंग में कम से कम 2 लाइन हमको बिल्कुल स्लो टाइप करना है, समझ गए ना। इसके बाद हमको कंटिन्यू रफ्तार पकड़ना है। जैसे ही आपका कंटिन्यू रफ्तार पकड़ेगा तो 12 मिनट हार्डली आपको टाइम मैसेज खत्म हो जाएगा। कितना होगा खत्म जी, ये आप लोग इतने दिन से प्रैक्टिस मार रहे हैं, आप लोग हमको लगता है कि 13 मिनट में मैटर खत्म कर दे रहे होंगे। यस सर। सभी का यदि समय ज्यादा लगेगा तो 1 मिनट ज्यादा वक्त लगेगा, 14 मिनट लगेगा। फिर भी मेरे पास 1 मिनट समय शेष बच गया है। 1 मिनट में हम लोग क्या करेंगे, एरर चेक कर लेंगे। यहां पे आपको हाइलाइटर नहीं रहेगा, जो आप लोग भी जानते हैं। स्क्रॉलिंग भी नहीं रहेगा। स्क्रॉलिंग आपको सेल्फ करना होगा। जैसे हम टाइपिंग मार रहे हैं तो मेरा पैराग्राफ ओवर हो गया, हमको स्क्रॉलिंग सेल्फ करना होगा। ऑटोमेटिक आपको नहीं होता है। अभी देखिए कुछ दिन पहले बिहार बेल्ट्रॉन जो एग्जाम लिया था, हजारों हजार कैंडिडेट था उसमें, लेकिन उसमें आपको इतना इजी टाइपिंग था कि बताया नहीं जा सकता। स्क्रॉलिंग था, हाईलाइटेड भी था, लेकिन आप लोग को ऐसा इसमें कुछ नहीं है, ना ही आपको हाईलाइटर रहेगा ना ही आपको स्क्रॉलिंग रहेगा। सेल्फ आपको स्क्रॉलिंग करना पड़ेगा। जैसे कि आपको समझा देते हैं, ध्यान दीजिएगा। मेरा लाइन बाय लाइन टाइप करेंगे। लाइन बाय लाइन जब टाइप करते हैं तो आपको कुछ नहीं करना पड़ता है। जैसे ही आपका पैराग्राफ ओवर हो गया, तो आपको स्क्रॉलिंग करने का ऑप्शन आ गया। तो स्क्रॉलिंग देखिए 2 तरीके से होता है। एक होता है माउस से पकड़ के डायरेक्ट यहां पकड़ते हैं, यहां नीचे खींच देते हैं, होता है ना। yes, एक ये ऑप्शन आप लोग यूज करते हैं। एक होता है सीधे माउस पकड़िए, इसके बाद लास्ट जो वर्ड रहता है, इंडिकेशन आपको ध्यान देते होंगे, जब लास्ट वर्ड आपको रहता है, इंडिकेशन आपको रहता है, तो वहां पे दबा दबा कर माउस आगे इसको खींचते हैं। देखें इस तरह किए हैं। स्क्रॉलिंग 2 तरह से है। हम आपको क्या बताए, डायरेक्ट यहां पकड़िए, यहां खींच दीजिए लाइन। लेकिन यहाँ पे जब लास्ट वर्ड आपको रहेगा, इंडिकेट आपको करते रहेगा, वहां पर क्लिक सिंगल क्लिक कीजिएगा तो आपको माउस पॉइंटर आपको आगे यहां से नीचे भागते जाएगा। लेकिन आपको स्क्रॉलिंग जो करेंगे
तो हम बताते हैं डायरेक्ट यहां पकड़िए और खींच दीजिए, समझ गए, ज्यादा बेस्ट रहेगा, ज्यादा कम समय लगेगा। अधिक सिंगल यदि क्लिक करेंगे तो कम से कम आपको यदि 6 लाइन रहेगा, मिनिमम 6 लाइन से कम नहीं रहेगा पैराग्राफ में, यदि 6 लाइन रहेगा तो आपको 6 सेकंड आपको लगेगा। बताइए, एक एक सेकंड आपको कीमत पड़ेगा 15 मिनट में, जान लीजिएगा 15 मिनट आपको एक एक सेकंड ध्यान देना होगा। स्टार्टिंग में ये आपको पैराग्राफ कितना, कम से कम आपको 3 पैराग्राफ रहेगा, 3 पैराग्राफ में आपको राइट 2000 की 100 की रहेगा और टाइम 15 मिनट 27 का स्पीड मारने के लिए रहेगा। तो ये आपको 15 मिनट के अंदर आपको ये पूरा मैटर खत्म कर देना है, समझ गए। इसके बाद जब भी हम लोग स्टार्ट करेंगे, हम लोग डेमो के लिए सिस्टम पे बैठेंगे तो उस टाइम सबसे पहले आप लोग कीबोर्ड पहले चेकआउट कर लेना है। यहां पे ये आप लोग बहुत कीबोर्ड प्रैक्टिस किए, डेल पे किए हैं, एचपी पे किए हैं, प्रोडोट पे किए हैं, लॉगिटेक पे किए हैं, एसर पे किए हैं, हर तरह कीबोर्ड आप लोग को मिल गया, अवेलेबल हुआ, उस सब पे टेस्ट मार लिए और प्रैक्टिस भी कर लिए। लेकिन वहां पे अभी आपको कुछ दिन पहले बिहार वेटरनरी एग्जाम लिया, उसमें आपको देखिए कीबोर्ड जो दिया गया था लॉगिटेक था, लॉगिटेक में अभी आपको था कौन सा कीबोर्ड था जी, K120 मॉडल, समझ गया ना, 99% जगह यही कीबोर्ड था, K120 लॉगिटेक, समझ गया ना। तो यहां पे आपको सबसे जितना भी सेंटर था टीसीएस का, हर जगह कीबोर्ड था K120 लॉगिटेक का। लेकिन आपको हर जगह सेंटर पे भी हमको जहां तक विश्वास है, मालूम चला भी बहुत सारा भी एग्जाम भी हुआ है, वहां से पता चला भी यही कीबोर्ड लगा हुआ है। यदि एक कीबोर्ड रहा तो लॉगिटेक और एसर में कोई चेंजिंग आपको नहीं मिलेगा। सेम आपको बटन का साइज रहेगा, बैक स्पेस बड़ा वाला ही रहेगा, इंटर बटन जो आपका एसर मार रहे हैं वही सेम आपका लॉगिटेक पे भी है। और यदि डेल मिलता है तो उसमें एक चीज ध्यान दीजिएगा, उसका जो बटन होता है थोड़ा चिपटा हुआ रहता है, तो चिपटा हुआ मारने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। जब आप लोग मारे हैं टेस्ट कि नहीं मारे हैं, नहीं मारे हैं, तो नहीं मारे तो वो बहुत रेयर कैसे मिलेगा। ज्यादा आपको ये लॉगिटेक हो या तो एसर हो या तो प्रोडोट हो। तब प्रोडोट में आपको क्या हो गया, सारा चीजें हमें लेकिन बताते हैं उसमें है क्या, छोटा वाला बैक स्पेस है, बस हो गया, अब तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं। अब ध्यान दीजिएगा, अभी देखिए आपको बता रहे थे कीबोर्ड के बारे में, तो यहां आपको ध्यान देना है कीबोर्ड का लेफ्ट साइड में कौन कौन सा बटन आता है, बताइए आप लोग जानते हैं। एक देखिए रहता है विंडो बटन, रहता है जी, यस सर। और कौन सा रहता है जी, एक अल्ट रहता है, एक अल्ट रहता है, एक पहले कंट्रोल रहता है, कंट्रोल विंडो अल्ट, और इसके बाद यहां पर आता है साइड में शिफ्ट बटन, है ना जी। ये आपको ध्यान देना है, कंट्रोल बटन कभी नहीं दबाना है, एक गलती से आपको कंट्रोल बटन नहीं दबाइएगा। कंट्रोल का मतलब हो गया कंट्रोल, कंट्रोल हो जाएगा, है ना जी। मान ले हम आपका सिस्टम में बैठे हैं, टाइपिंग मारने के लिए, कुछ भी काम करने के लिए यदि हम आपको एक कंट्रोल बटन दबा देंगे तो आपका सिस्टम सारा कंट्रोल वो कर लेगा, बटन आपको कुछ नहीं करने देगा, समझ गए। इसके बाद विंडो बटन, जो आप जान रहे होंगे, यदि हम विंडो बटन दबाते हैं तो सारा कंप्यूटर का जितना भी सारा प्रोग्राम आपको शो कर देता है, दिखाता है ना। विंडो दबाते हैं तो वहां जितना भी आपका एमएस ऑफिस एनी प्रोग्राम जितना भी सब आपको शो कर देता है। इसके बाद देखिए अल्ट बटन, एक अल्ट बटन है, इसका भी आपको यूज करने से आपको जो टाइपिंग जो करते हैं ध्यान दीजिएगा उसमें, जैसे मान लीजिए हम आप टाइपिंग कर रहे हैं, ठीक है, अल्ट बटन दबा देंगे तो आपका ये माउस पॉइंटर सीधे हट जाएगा, यहां साइड में आ जाएगा, ये आपको क्या कहते हैं, पे काम ही नहीं करेगा। तो आप लोग डेली घबरा जाते हैं कभी कभी कि सर काम ही नहीं कर रहा है। अब बताइए, यही सब दिक्कत, टेक्निकल फॉल्ट इसी को कहते हैं, जान लीजिएगा। ये सब बटन आपको गलती से भी नहीं दबाना है, कंट्रोल विंडो अल्ट, लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों तरफ रहता है,
नीचे में रहता है ना। इसके बाद देखते होंगे एक ऊपर में रहता है ना, फंक्शन के F1 से लेकर F12 तक। आपको इस पे ध्यान नहीं देना है, समझ गए। ये कब यूज होता है पता है आप लोग को? मान लिया कि कुछ प्रोग्राम में काम करते हैं, जब विंडो फॉर्मेटिंग करते हैं, तब आपको ऐसा बटन का आपको यूज होता है। आपको जनरली टाइपिंग में इसका कहीं कोई काम नहीं है। जो आप लोग क्वेश्चन एक पूछता होगा, या आप लोग जानते भी होंगे, Alt+F4 क्या होता है? बस शट डाउन कैसे कर दीजिएगा जरा बताइएगा हमको। नहीं होता शट डाउन, समझ लीजिए। Alt+F4 दबाने से शट डाउन नहीं होता है, समझ गए। मान लिया कि आपका सिस्टम में 4 प्रोग्राम खुला हुआ है, अभी हम Alt+F4 दबा दें, क्या मेरा सिस्टम बंद हो जाएगा? नहीं बंद होगा। पहले उसका जितना भी प्रोग्राम खुला हुआ है वो सारा प्रोग्राम हम लोग कैंसिल करेंगे, उसके बाद हम Alt+F4 दबा देंगे, उसके बाद इंटर दबा देंगे, तब वहां पे वो काम करेगा, शट डाउन का ऑप्शन पे जाएगा। ऐसे आपको नहीं जाएगा। तो यहां पे ये हो गया आपका फंक्शन की का यूज, समझ गए। इसके बाद देखिएगा राइट साइड में आपका कीबोर्ड में ये रहता है जी, एक नम रहता है और कैप्स रहता है, एक और क्या रहता है? स्क्रॉल लॉक। ध्यान दीजिएगा, जब भी हम लोग टाइपिंग के लिए सिस्टम पे बैठेंगे, तो एग्जामिनेशन सेंटर पे भी सबसे पहले ध्यान देंगे, ये आपको फर्स्ट जो दिखा रहा है नम लॉक, ये आपको ऑन रखना है। मान लिया कि हम टाइपिंग कर रहे हैं, हम टाइपिंग करते हैं तो डिजिट आ जाता है, सिंबल भी आ जाता है। तो डिजिट सिंबल यूज करने के लिए डिजिट में आपको ऊपर से यूज करते हैं, तो फिर राइट से यूज करते हैं, जो बताइए आप लोग। ऊपर से यदि हम राइट तरफ से यूज करेंगे तो हमको 3 गुना समय ज्यादा लगेगा, जान लीजिए। ऊपर जो हो गया डायरेक्ट मेरा होम रोप रखा हुआ फिंगर डायरेक्ट यहां पर रोप चल जाएगा। लेकिन यदि साइड में यूज करने के लिए हमको सबसे पहले ध्यान देना पड़ेगा, क्या नम लॉक मेरा ऑन है कि नहीं। ऑन रहेगा तो आपको पहले देखना होगा कहां पे 1 2 3 4 बटन है, न्यूमेरिकल है। उसके बाद क्या करना होगा, फिर से आपको होम रोप लाना होगा। बताइए 3 गुना समय लगा कि नहीं लगा? लगा ना। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यदि हम सिस्टम पे बैठेंगे जिस टाइम में एग्जामिनेशन सेंटर पे या क्लासरूम में कहीं टाइपिंग करते हैं, तो सबसे पहले इस पे ध्यान देंगे कि नम लॉक मेरा ऑन होना चाहिए। यदि बाय द वे हम स्पीड टाइपिंग कर रहे हैं, मेरा हाथ उठ गया, साइड में चला गया, तो नम लॉक ही ऑन रहेगा, तभी आपका डिजिट काम करेगा, अन्यथा आपको काम नहीं करेगा। इस पे आपको लोग ध्यान दीजिएगा सबसे पहले, समझ गया ना। इसके बाद सिंबल आता है, @ हो गया, क्वेश्चन मार्क हो गया, परसेंटेज हो गया। तो आपका ऊपर का जितना भी फंक्शन के नीचे जो रहता है डिजिट वाले ऑप्शन में, उसमें आपको सारा सिंबल दिया हुआ है। वो सिंबल आपको दबाने के लिए शिफ्ट का यूज करना होगा। देखिए बहुत सारे कैंडिडेट गलती क्या करते हैं, टाइपिंग करते वक्त कुछ कुछ वर्ड वहां पे कैपिटल आ जाता है। तो कैपिटल तो सिंगल आता है, कहीं कहीं डबल में आता है, कहीं कहीं आपको वर्ड पूरा जो रहेगा ये आपको कैपिटल रहेगा, है ना जी। तो क्या करते हैं आप लोग कैपिटल करने के लिए, देखिए यहां पे बहुत सारे कैंडिडेट गलती करते हैं कि कैप्स लॉक दबा देते हैं। यदि जो कैप्स लॉक दबाते हैं तो वहां पे ध्यान देना होगा आप लोग को, कैप्स लॉक ऑफ भी करना है। यदि ऑन आपका रह गया तो उसके आगे जितना भी वर्ड आप टाइप किए सारा आपको कैप्स लॉक में सारा गलती रहेगा, सारा नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, आपका रिजल्ट खत्म हो जाएगा, आउट हो जाएगा वहीं पे, समझ गया ना। तो यहाँ पे आपको थोड़ा समय लगता है, लेकिन आपको शिफ्ट बटन ही आपको दबाना होगा, समझ गया ना। शिफ्ट के साथ हम लोग यूज करेंगे तो आपको कैपिटल टाइप करने के लिए, समझ गया ना। तो आपको ये चीज ध्यान देना होगा। अब देखिए यहां आपको समय, एग्जाम का जो समय है आपको टाइमिंग है 2 बजे से, है ना जी। ये 2 बजे से आपका समय है। इसके पहले आपका तो मेंस हो जाएगा, आपका मेंस क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपको टाइपिंग के लिए जाना होगा। तो जैसे ही टाइपिंग के लिए जाइएगा सिस्टम पे, अपना हॉल में एंट्री कीजिएगा, तो वहां पे सबसे पहले
कीबोर्ड। आपको सबसे पहले कीबोर्ड पे ध्यान देना है, कौन सा हमको कीबोर्ड मिला है। ये आप लोग इतना प्रैक्टिस टेस्ट मार लिए हैं कि हर कीबोर्ड पे फिंगर रख के आपको औकात पता चला कीबोर्ड का कितना औकात है, कितना पता चलेगा जी। ये आपको फिंगर जैसे हम लोग बटन पे रखेंगे, प्रेस करेंगे तो मेरा फिंगर कीबोर्ड पे हार्ड है, इजी है, स्मूथ चल रहा है, सब पता चलेगा कि बटन फंस रहा है, कितना पता चलेगा। ये आपको उसी टाइम में कीबोर्ड चेंज करवा लेना है। डेमो के समय आपको ध्यान नहीं देना है। सिस्टम पे जैसे ही जाएंगे अपना सिस्टम पे कीबोर्ड पे देखेंगे मेरा कौन सा कीबोर्ड लगा हुआ है, उसके बाद यदि हम बटन दबा के वहीं पे प्रेस करके देख लेंगे दो बटन कि मेरा बटन सही से फंस रहा है या तो जाम चल रहा है, पूरा हार्ड चल रहा है, वहां यदि आपको ऐसा रहेगा दिक्कत तो आपको इन्विलेटर को सबसे पहले बता दीजिएगा, वहां आपको कीबोर्ड चेंज करवा लीजिएगा। क्योंकि एसएससी आपको उतना भी बेरहम तरीके से टाइपिंग नहीं लेता है, जान लीजिए। डिफेंस में सबसे हार्ड टाइपिंग होता है, समझ गया ना। डिफेंस का टाइपिंग सबसे हार्ड होता है, कोई भी डिफेंस में जाइएगा आपको हार्ड टाइपिंग लेगा। इसके बाद कैसा कंटेंट देगा, कैसा कीबोर्ड देगा, उसका कोई माय बाप नहीं है। लेकिन आपको एसएससी के बारे में आपको बहुत अच्छा तरीके से व्यवहार करता है, आपको कीबोर्ड वगैरह सारा सिस्टम अच्छा देगा। लेकिन अभी कुछ सेंटर के ऊपर भी डिपेंड करता है, हो सकता है उस सेंटर वाला कीबोर्ड उसके उस सिस्टम में उसी तरह का आपको कुछ नहीं कर पाएगा। लेकिन आज के समय में सारा सेंटर अपडेट हो, एसएससी अपडेट कर दिया। क्योंकि पहले देखिए सबसे खराब सेंटर था आपको बगल में था संदलपुर वाले IM डिजिटल शनिचरा मंदिर के पास में, यहां पे सब दिन इसका कीबोर्ड कंप्लेन आया था। लेकिन आज के डेट में ये भी सारा सिस्टम अपना अपडेट कर लिया है, समझ गया ना। इस वजह से कीबोर्ड का कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। अधिक किसी का प्रॉब्लम होगा तो आप लोगों को स्टार्टिंग में ही अपना कीबोर्ड आप चेंज करवा लीजिएगा, क्योंकि बाद में आपको जब टेस्ट लगाने लगेगा तो आप उस टाइम कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास समय नहीं रहेगा। स्टार्टिंग में ध्यान देंगे, डेमो के टाइम में ये मत सोचिएगा कि जितना मेरा पूरा वर्ड है हमको पूरा वर्ड टाइप कर देना है, नहीं, कभी नहीं। डेमो का मतलब क्या होता है, टेस्ट करना, चेक करना आपका सिस्टम सही काम कर रहा है कि नहीं, कीबोर्ड कैसे इस वर्क करना है, कोई बटन दब गया है, कोई बटन फंसा हुआ है, कोई बटन काम नहीं कर रहा, ये होता है डेमो का मतलब। ऐसा नहीं हो गया डेमो का मतलब हम पूरा जितना मेरा मैटर दिया है पूरा मैटर खत्म करने के धुन में लग जाएंगे, समझ गए ना। मैटर पूरा खत्म करने के धुन में आप लोग को नहीं रहना है। सिर्फ हमको उस टाइम में क्या करना है, उसको कंटेंट जो दिया है 4-5 लाइन जो भी उसका रहेगा मैटर वगैरह, आराम से उसको धीरे टाइप करके देख लेंगे कहीं पे कोई तरह की दिक्कत है कि नहीं। उसके बाद ये आप लोगों को 3 मिनट जो रेस्ट दे रहा है वो 3 मिनट रेस्ट नहीं, कम से कम आप लोग को 10 मिनट रेस्ट लीजिएगा। ये 15 मिनट जो डेमो देता है 15 मिनट में कम से कम, ज्यादा नहीं तो 5 मिनट ही मार लीजिएगा, डेमो काम खत्म है। ज्यादा मारने का आपको जरूरत नहीं है कि पूरा मैटर खत्म कर दें, जान लीजिए। डेमो का मतलब हुआ टेस्ट। आप सारा कीबोर्ड का चेक कर लीजिए, 2-4-5 लाइन टाइप करके वहां पे सब देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। उसके बाद सीधे पूरी तरह से अपना हाथ कीबोर्ड से उठा दीजिएगा और वहां पे फिंगर को थोड़ा देर, ज्यादा नहीं, 2-4-5 मिनट मेडिटेशन कर दीजिएगा, ताकि आपका फिंगर भी सही तरीके से, फाइनल जो टेस्ट रहेगा उस टाइम में आपको किसी भी तरह का डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पूरा मैटर खत्म कर दिया हम थक गए, अब बताइए, अब थक गए तो फाइनल टेस्ट मेरा पक्का गलवा जाएगा। तो वहां पे स्टार्टिंग में ऐसी आपको ध्यान देना होगा, ये बहुत बड़ा मायने रखता है, जान लीजिए। बहुत तो सारा कैंडिडेट क्या किया गया पूरा पावर में, धुन में है, अरे पूरा मैटर खत्म कर दिया, अब पता चला लास्ट जो टेस्ट लगा उसमें फंस गया। बताइए, वहां पे आपको जबरदस्ती नहीं करना है कि पूरा मैटर खत्म कर दें, वहां बढ़िया अपना नहीं दिखाना है, बस हमको अपना, बस डेमो में आया आराम से 5 मिनट धीरे धीरे आराम से, ऐसा नहीं वहां पे स्पीड पूरा मारना है, आराम से उसको चेक कर लीजिए, पूरा कीबोर्ड सब फंक्शन चेक हो जाएगा। उसके बाद वहां से पूरी तरह से रेस्ट कर लीजिए 5 मिनट 10 मिनट। जब फाइनल टेस्ट आ गया, ध्यान दीजिएगा, जब जैसे ही आपको फाइनल टेस्ट आएगा ऑटोमेटिक आपका स्टार्ट हो जाएगा, है ना जी। आपका स्टार्ट हो जाएगा तो आपको खुद वहां पे सेकंड पे आपको ध्यान देना होगा। यदि आपका स्टार्ट हो गया तो आप लोग क्या करते हैं, घबरा जाते हैं, है ना जी। घबराना ना है, हम आप लोग को पहले बता दिए हैं
कि जब भी आपका स्टार्ट हो गया टाइम, तो वहां पे क्या करना है, 5 सेकंड पूरी तरह से रुक जाना है। कैसे रुकना है, आपका टाइम स्टार्ट हो गया, ठीक है, अगल बगल देख लीजिए झलक झलक, समझ गया ना, वहां पे सब स्टार्ट हो गया, उसके बाद हमको 5 सेकंड के बाद हमको स्टार्ट करना है अपना। ऐसा नहीं कि पूरा फास्ट तरीके से हम लोग स्टार्टिंग में लग जाएंगे, नहीं, गलत बात है। देखिए, घबराने के वो मैटर अलग है, लेकिन हम आराम से मारेंगे ना। स्पीड क्यों हमको दिखाना है, हमको स्पीड एग्जामिनेशन सेंटर पे नहीं दिखाना है, हमको आराम से मारना है। स्पीड के धुन में रहेंगे, निगेटिव हो जाएगा, सब गलती हो जाएगा। इस वजह से सबसे पहले आपको स्पीड नहीं मारना है, स्टार्टिंग में आपको बिल्कुल धीरे मारना है, समझ गए। कोई भी कीबोर्ड हो, एनीबॉडी, कोई भी कीबोर्ड हो, डेल हो, प्रोडक्ट हो, एचपी हो, लॉगिटेक हो, एसर हो, समझ गया ना, कोई भी कीबोर्ड हो आराम से मारिएगा, स्पीड को धुन में रह जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, शुरू में गड़बड़ा जाएगा। इसलिए स्टार्टिंग में जब भी स्टार्ट कीजिए तो बिल्कुल धीरे मारिए। यदि आपका स्टार्टिंग में माइंड मेरा सही से रहा तो आगे मेरा सही रहेगा, यदि मेरा स्टार्टिंग में गड़बड़ा गया तो आगे मेरा पक्का नेगेटिव हो जाएगा। इसलिए स्टार्टिंग में बिल्कुल हम लोग धीरे चलेंगे, जहां जितना मेरा स्लो हो सकता है, सिर्फ वहां पे नेगेटिव नहीं मारना है। जैसे ही 2 लाइन मारिएगा तो आपको अंदर से कॉन्फिडेंस आ जाएगा, उसके बाद अपना जो स्पीड आपका है जेनविन 30, 35, 40, 45 वो लगा दीजिए, मैटर खत्म। लास्ट में ध्यान दीजिएगा, या आप लोग लाइन मिस्टेक भी करते हैं, या आप लोग लाइन मिस्टेक करते हैं, तो उसके लिए हम आपको बताए भी थे, जब भी लाइन ओवर होगा प्रत्येक लाइन में आपको 1 सेकेंड रुक जाना है, प्रत्येक लाइन में आपको 1 सेकेंड रुकना है। वजह क्यों, लाइन मिस्टेक, लाइन रिपीट होने का। इसके बाद एसएससीजीएल में आपका ये 2000 की स्ट्रोक रहेगा, कितना लाइन रहेगा पता है आप लोग को? नहीं, 24 से 25 लाइन रहेगा आप लोग का, 24 से 25 लाइन आपको रहेगा कंटिन्यू मैटर। जो पैराग्राफ रहेगा 2 से 3 बार, उसमें आपको खुद ये चीज ध्यान देना होगा। जैसे हम लोग स्टार्ट किए, एक पैराग्राफ 2 लाइन, उसमें स्टार्टिंग में धीरे मारेंगे, उसके बाद अपना स्पीड खींचेंगे। लास्ट में आपको ध्यान देना है, यदि टाइम मेरे पास बच रहा है, कंटेंट मेरा बहुत कम है, तो वहां भी आपको सावधानियां बरतना होगा। ऐसा नहीं कि पर स्पीड में खींच दीजिएगा, नहीं, गलत बात है। वहां देखते हैं प्रत्येक बार आप लोग लास्ट में लाइन गड़वा देते हैं, रिपीट कर देते हैं, लाइन मिस्टेक कर देते हैं। वहां आपको आराम से मारना है। लास्ट में देखते हैं स्टार्टिंग में लास्ट में नेगेटिव ज्यादा होता है ना जी, वहां आपको खुद ध्यान देना होगा, स्टार्टिंग में और लास्ट में चीज। और इसके बाद समय आपका जो है 2 बजे से, लेकिन आपको स्टार्टिंग में आपको पहले मेंस ले लेगा, तो मेंस के दिन टाइमिंग मेंस का क्या है, सुबह में 9 बजे से। सबका पटना सेंटर दिया है, किसका मुजफ्फरपुर है? अरे इतना सारा कैंडिडेट मुजफ्फरपुर है, तो देखिए जिनका जिनका मुजफ्फरपुर है, एक दिन पहले कोशिश कीजिएगा, चल जाइएगा सर, ज्यादा बेस्ट है। क्योंकि देखिए ठंड का समय है, ठंड बहुत ज्यादा है, गाड़ी ताड़ी आपको थोड़ा लेट फेट होगा। आज के समय में बहुत डिस्टर्ब हो रहा है, डिस्टेंस वाले को, जो पटना जिसका सेंटर है उसको कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन एग्जामिनेशन सेंटर जाने के पहले आपको ध्यान देना है, सुबह में भले कितना ही ठंडा हो, समझ गए ना, नहा कर जाना है। इसके बाद देखिए अभी मकर संक्रांति गुजरा है, दही चूड़ा खत्म था ना जी, दही चूड़ा का माहौल, लेकिन फिर भी दही अभी मार्केट में मिलता है। उस दिन आपको सुबह में दही लेकर आना है घर में, कहीं भी रहिएगा अपना घर पे दही जरूर रखिएगा सुबह में। अरे नहीं किसे मिलेगा जी, अरे उस दिन भी लगा सकते, पहले हम लोग लेकर रख लेंगे, खराब थोड़ा हो जाएगा जी। लेकिन उस दिन आपको भर दम खाकर भी नहीं जाना है, समझ गया ना, पूरा भर दम नहीं खा लीजिएगा,
और सेंटर पे चल जाइएगा। बिल्कुल सुबह में आराम से हल्का नाश्ता ले लीजिए, ना ही रोटी खाना ना ही चावल खाना है, समझ गए ना। देखिए सुबह में आपको हम जो बताए हैं, दही ले लीजिएगा और उसके साथ चीनी नहीं लीजिएगा। अभी आपको मार्केट में गुड़ मिलता है, अब भूरा मिलता है, भूरा जानते हैं, जानते हैं ना जी, वही ले लीजिएगा, उसके साथ मिला के लम्हा लीजिएगा। इसके बाद 2 गिलास जूस पी लीजिएगा, समझ गए ना, 2-3 गिलास जूस पी लीजिएगा, आपको पूरा एनर्जी मिल जाएगा। इतना ही आपको खाकर सेंटर पे जाना है, जान लीजिए, क्योंकि ये आप लोग इतना मेहनत किए हैं, ये आप लोग इतना मेहनत किया है मात्र आपका एक छोटा सा मेंस टाइपिंग के लिए। आप लोग कितना बार मेंस टाइपिंग में छटे होंगे, लेकिन आज आपको हम अंदर से कॉन्फिडेंस आपको दिलाते हैं कि टाइपिंग में आप लोग का रिजल्ट नहीं गिरेगा, समझ गए ना। इसके बाद मेंस की बात रहे तो ये आप लोग का क्या कट ऑफ है ये हमको कोई जानकारी नहीं है, लेकिन टाइपिंग की बात रही तो हम आपको सारा चीज बताए, आपको इतना ही फॉलो करना है। देखिए होता क्या, जो बताते हैं, बहुत सारे कैंडिडेट सेंटर पे जाता है तो सेंटर के बाहर में खड़ा रहता है, वहां पे सब अपना अपना स्पीड बताता है, प्रवचन चलता है, समझ गया ना। भाई तुम्हारा कितना स्पीड है, 50 है, मेरा कितना है, आप तो इसमें आपको ध्यान नहीं देना है। यदि हमको कोई पूछेगा भाई तुम्हारा कितना स्पीड है, भाई मेरा 15-20 तो अभी सीखिए रहे हैं, मेरा स्पीड कहाँ है। देखिए वहां पे ये चीज अपने एक जान लीजिए, अपने आप में बड़ाई नहीं करना है। हम जितना मूर्ख रहेंगे ना उतना ही बेनिफिट मेरे लिए है, उतना ही हम आपसे सीखेंगे। यदि हम ज्यादा होशियार हो जाएंगे तो हम नहीं सीख पाएंगे, ये चीज जान लीजिए। यदि आप कह दीजिएगा मेरा 40 का स्पीड है, 50 का स्पीड है, फिर पूछा कितना दिन से कर रहे थे, है ना, कहाँ कर रहे थे, यदि कहाँ कर रहे थे तो बता देना। लेकिन फिर क्वेश्चन करने लगेगा तो आपको वहां पे साइलेंट मोड में रहना, सीधे हमको बोल देना कि भैया हम अभी तो सीखे रहे, मेरा 15-20 का स्पीड है, देखते हैं होगा कि नहीं होगा, कौन जानता है। लेकिन यहाँ पे आपको बाहर में ज्यादा किसी से बात विचार नहीं करना है। यदि हमको कोई पूछता भी है तो सीधे उसको नेगेटिव बता देना है, ताकि हो सकता है वो नेगेटिव हो जाए, समझ गया ना। हमको एक सीट से मतलब है, जान लीजिए। आपको इतना बड़ा वैकेंसी में एक सीट से मात्र मतलब है, कितना ही बल्कि लाखों का लड़का है, लेकिन हमको उससे कोई मतलब नहीं रखा, हमको एक सीट लेना है तो लेना है, बस हो गया। एक सीट ये मेरा है तो मेरा ही है, आपका नहीं होगा मेरा होगा सीट कंफर्म, बस ये चीज माइंड में सेट रखिएगा, कभी आप नहीं फेल हो जाएगा। टाइपिंग के मामले में कभी आपका नहीं रिजल्ट गिरेगा। इसके बाद ये आपको जैसे ही टाइम ओवर हो गया तो सीधे अपना घर के लिए प्रस्थान हो जाइएगा, ये भी जान लीजिए, कोई जरूरत नहीं कहीं जाने आने का। यदि कहीं एग्जामिनेशन सेंटर पे जाते तो फैमिली मेंबर के पास नहीं ठहरिएगा, ये भी जान लीजिए, फैमिली मेंबर के पास किसी को नहीं ठहरना है, समझ गया ना। यदि किसी के पास जाइएगा तो देखिए आपको जब बता देते हैं, हर कोई आपको माइंड में नेगेटिव डालेगा, भले आप कितना ही कुछ पढ़ के जाइएगा ना, वहां साला सब जीरो हो जाएगा। यदि कुछ बोल देगा तो माइंड नेगेटिव हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा जी। इसीलिए किसी के चक्कर में भी नहीं रहना है, समझ गया ना। यदि कोई कुछ बोलता भी है नेगेटिव तो उसको माइंड हमको नेगेटिव हटा देना है, जान लीजिए। यदि कोई कुछ पूछ दिया तो भैया हम नहीं जानते हैं, क्या दिक्कत हो गया, हम नहीं जानते तो नहीं जानते हैं, अंदर में अपना कीबोर्ड का हम रूल दिखाएंगे अपना वहां पे। एक बार हम गए थे, आपको बताते हैं हम अपना लाइफ के बारे में छोटा सा कहानी बताते हैं। हम भी टाइपिंग देने गए थे, पहला बार टाइपिंग देने गए थे रांची,
2013 की बात कर रहे हैं। पहले आपको पोस्ट ऑफिस अपना वैकेंसी देता था, 2014 तक दिया था। उसके बाद आपको 2015 से आपको इंक्लूड किया एसएससी में, जानते होंगे आप लोग। पहले आपको वो अपना वैकेंसी देता था, तो हम लोग गए थे रांची सेंटर पे, मात्र वहां पे एक सीट था। हम टाइपिंग कंप्लीट कर लिए थे, बहुत तो सरल लगा था, हजारों लड़का था, समझ गए, 1000 लड़का सुपरे था। सब अपने आप में बाहर में पूरा बात विचार कर रहा था, भाई कितना तुम्हारा स्पीड है, कितना तुम्हारा, अपना सब प्रवचन दे रहा था। लेकिन हम भी जब गए अपना सिस्टम पे, हमको साइड में जगह दे दिया था, हम कोना में, हमको बहुत बढ़िया है, हम तो यही खोज रहे थे। आराम से गए, कीबोर्ड देख लिए, पहले कौन सा कंपनी कीबोर्ड है, उसका बटन देख लिए। उसके बाद मारना जो स्टार्ट किया ना, तड़तड़ा के 8 मिनट का, 10 मिनट का बैठा, 6 मिनट मार के बैठ गए, काम खत्म है। 100% एक्यूरेसी के साथ, एक भी गलती नहीं। गलती काहे को होगा? हम जितना आप लोगों को बताए हैं उतना ही आपको माइंड सेट रखना है, गलती हमको नहीं मारना है, समझ गए। और ये आप लोगों को ज्यादा वक्त तो अब नहीं है, आज आपका हो गया 16 तारीख, 17 कल है। अरे एक दिन में जानते हैं पता है क्या हो जाएगा, एक दिन में जानते हैं बहुत कुछ हो सकता है। आप जितना अंदाज नहीं लगाइए उतना हो सकता है, जान लीजिए। लेकिन बशर्ते ये आपको उस लेवल के अनुसार आपको ध्यान देना होगा। आप ध्यान भी नहीं देना है, आप सिर्फ माइंड को कंसंट्रेशन बनाना है। लास्ट में आपको पढ़ाई भी नहीं होता है, जान लीजिए, जानते हैं ना जी। आपको टाइपिंग स्पीड आपको 25 से 30 में पड़ जाएगा, जान लीजिए। जो मार ली है वही आपको रहेगा, उसी में आपको सिर्फ क्या ध्यान देना है, निगेटिव पे। तो निगेटिव के लिए सेम डे आपको एग्जाम जिस दिन रहेगा उस दिन आप लोग टाइपिंग नहीं मारिएगा, कर देते हैं। एक दिन पहले आपको टाइपिंग का आता है कि रेस्ट करने के लिए हाथ को, जान लीजिए। लेकिन रेस्ट देने के लिए समय है, लेकिन उस समय में ज्यादा नहीं, थोड़ा सा प्रैक्टिस, मात्र 10-10 मिनट चाहे 15-15 मिनट, 2 टेस्ट लगा लेंगे हम लोग, काम खत्म है। देखिए एसएससी कितना इजी कंटेंट देता है, आप लोग कभी टाइपिंग दिए भी होंगे, सीजीएल हो चाहे एलडीसी होगा, कोई दिया है जी? कौन दिया? हाथ उठाओ। सभ्य तो देवे किया है, बताओ। अब बताइए कितना इजी कंटेंट देता है, मात्र 26 लेटर, सिंबल तो नहीं रहता है, कहीं देखे हैं सिंबल? सिंबल अरे 1-8% में क्या दिक्कत है, उसको जो है ना देख के मार लीजिएगा। यदि सिंबल आता है, हम डर गए, हम नहीं जानते हैं, तो उसको आराम से देख के मार लीजिएगा। यदि डिजिट वगैरह आ गया तो सीधा हम बता दिए, ऊपर से यूज कर लेंगे। 1 से 5 हम बताए थे, और राइट से 0 से 6 बताए थे। अब देखिएगा कीबोर्ड के बारे में थोड़ा सा और समझा देते हैं आप लोग को। कीबोर्ड जो फिंगर जो रखते हैं, 4 है ना, लेफ्ट राइट देखते हैं, लेफ्ट हैंड से रखते हैं ASDF, है ना जे, और राइट हैंड से सेमीकोमा LKJ देखते होंगे, F और J, FJ देखते हैं कभी? ध्यान दें, जितना भी कीबोर्ड है, या तो ब्रांड कीबोर्ड हो या तो लोकल कीबोर्ड हो, हर कीबोर्ड पे आपको एक सिंबल रहता है, वहां पे उबड़ा हुआ रहता है, देखिएगा, रहता है ना। हर कीबोर्ड पे देखिएगा ये चीज आपको F और J, लेफ्ट और राइट उबड़ा हुआ रहता है। इससे हमको इंडिकेट जो होता है, मेरा फिंगर जो है होम की पे सही जगह रखा हुआ। यदि ये फिंगर आपको थोड़ा सा गड़बड़ा जाएगा तो आगे पूरा नेगेटिव होने की संभावना रहेगा। तो सबसे पहले इस पे आपको ध्यान देना होगा। लेवल जब बनाते हैं तो पहले लेफ्ट हैंड से ASDF, है ना, इस बार राइट हैंड से सेमीकोमा LKJ, इतना ही आपको ध्यान देना है। ये ध्यान दे दीजिएगा, फिंगर सही तरह से रखा जाएगा, आगे आपको नेगेटिव भी नहीं होगा। यदि इसमें थोड़ा सा फिंगर दिए भटक जाएगा, आगे पीछे हो जाएगा, तो आपको उसके जितना भी लेटर है सब गलत हो जाएगा, समझ गए। मिलाना कैसे है सर? लास्ट सर मिलाने में नहीं बनता है। क्या मिलाने में? फॉन्ट अलग अलग साइज का रहता है, थोड़ा मिस्टेक होता है, गड़बड़ हो जाता है। देखिए यहाँ पे ऊपर वाला नीचे वाला होता है। वो आपको लाइन बाय लाइन देखना पड़ेगा, जान लीजिए, ऐसा पढ़ने पड़ेगा, पता चलेगा लास्ट में, ये भी जान लीजिए। यहाँ पे आपको ऊपर का जो कॉलम, आपका जो कॉलम जो रहेगा,
सिस्टम का जो मैटर रहेगा ऊपर में, और नीचे आपका ब्लाइंक कॉलम आपका रहेगा जो आप टाइपिंग कीजिएगा। तो ऊपर के अपेक्षा सिस्टम का जो लेटर का जो फॉन्ट साइज रहेगा उसके अपेक्षा आपका नीचे में आपको थोड़ा सा बड़ा रहेगा। समझ गए ना? ये चीज आपको ध्यान देना होगा। और शुरुआत में देखिएगा थोड़ा आराम से मारना है। इसके बाद ये नहीं सोचिएगा कि मेरा इजी कंटेंट मिल गया था हम पूरा फास्ट मार के आगे पहले बैठ जाएंगे, नहीं, आराम से मारना है। ये हमको पता है कि कंटेंट बहुत इजी आएगा। समझ गया ना? एसएससी का आपको प्रीवियस मैटर से भी टेस्ट लगवा दिए, क्या कोई दिक्कत था उसमें? नहीं सर। अब समझिए सेम आपका वही कंटेंट वहां भी रहेगा, वही 26 लेटर में रहेगा। और क्या रहेगा? फुल स्टॉप कॉमा रहेगा। यदि एक अक्षर सिंबल कहीं दे दिया तो वो अलग चीज है, लेकिन आपको सिंबल जहां तक नहीं के बराबर रहेगा, क्योंकि कोई भी एग्जाम में डिजिट देता है सिंबल यदि 1% में दे देगा तो दे देगा, उससे ज्यादा आपको नहीं देने वाला जाता कुछ। या आप लोग प्रीवियस मैटर मार्च का कहीं सिंबल था का ठो? नहीं सर, सिंबल नहीं था। है ना जी? क्या जरूरी है? यदि आ भी गया तो उसको आराम से सीधे देख के हम लोग मार लेंगे। समझ गया ना? और आप लोग का कोई दिक्कत, नहीं कोई सर, क्वेश्चन? नहीं ना? सर बहुत अच्छा से हो गया है टाइपिंग। फाइनल हो जाएगा ना जी? यस सर। ऑफिसर बन जाइएगा ना जी? यस सर। विश्वास है ना? एकदम। हम तो सोचते हैं कि सबको नौकरी हो जाएगा। सब आएंगे सर मिठाई लेके। नहीं, मिठाई नहीं रहिएगा, हमको आपका रिजल्ट में जरूरत है, बस हो गया। मिठाई नहीं खाएगा सर? नहीं नहीं, मिठाई नहीं, मिठाई खाएंगे तो तबियत खराब हो जाएगा। नहीं, वो अलग चीज है, नहीं, वो शुगर क्या हो जाएगा। अभी जवानी भी नहीं, अभी तो बुढ़ापा बाकी है। देखिए यहाँ पे